ऐप इन शॉर्ट में आज हम दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के उत्तर में स्थित वेनेजुएला की खाड़ी के बारे में बात करते हैं। वेनेजुएला की खाड़ी को स्पेनिश में गोल्फो डी वेनेजुएला के नाम से भी जाना जाता है। इस खाड़ी का उत्तर से दक्षिण की ओर करीब 120 किलोमीटर का विस्तार है, जबकि पश्चिम से पूर्व की ओर यह 240 किलोमीटर तक फैली है। इसके पश्चिम में गुआजिरा प्रायद्वीप और पूर्व में परागुआना प्रायद्वीप स्थित है। दक्षिण में तबलाजो स्ट्रेट के द्वारा यह माराकाइबो झील से जुड़ा है, जबकि उत्तर में कैरेबियन सागर से जुड़ा है। यह पेट्रोलियम उत्पादक माराकाइबो झील क्षेत्र के लिए एक महत्वपूर्ण शिपिंग मार्ग उपलब्ध कराता है। वेनेजुएला की खाड़ी को लेकर वेनेजुएला और कोलंबिया के बीच लंबे समय से विवाद चल रहा है। विवाद वाले क्षेत्र आकार में छोटे हैं, मगर क्षेत्र